Can self-love be toxic? Well, let's figure it out in this video. मैं हमेशा कहती हूँ कि love can never be toxic. However, excess of anything, किसी भी चीज़ का जब excess होता है तो वो toxic होने की possibility में चला जाता है. तो आज देखेंगे 3 चीज़ें ऐसी जिससे self-love भी toxic हो सकता है. Number 1, नार्सिसिज्म एंड सेल्फ एब्सॉर्प्शन. सेल्फ लव कब अपनी लाइन पार करके नार्सिसिज्म के स्पेस में चला जाता है कई बार पता नहीं चलता. सो हाउ इट हैपन्स इज दैट व्हेन यू आर टू एब्जॉर्ब्ड ऑन योरसेल्फ, जब आप हद से ज़्यादा अपना ही सोचते हो एट द एक्सपेंस ऑफ अदर्स, सो यू फील एंटाइटल्ड दैट एवरीथिंग शुड हैपन अकॉर्डिंग टू यू. आप फील करते हो कि आप ही सबसे इम्पॉर्टेंट हो, सबसे ज़्यादा आपकी अचीवमेंट्स ग्रेट हैं, ओके और धीरे धीरे आप एम्पैथी खो देते हो दूसरों के लिए. सो दिस इज़ द स्पेस वेयर सेल्फ लव टर्न्स टॉक्सिक एंड एज इट एंटर्स इनटू द स्पेस ऑफ नार्सिसिज्म. फॉर एग्जांपल, आप सब फ्रेंड्स के साथ जा रहे हो, सो रेस्टोरेंट आपकी चॉइस का होना चाहिए, क्विजीन आपकी चॉइस का होना चाहिए, मेन्यू आपकी चॉइस का होना चाहिए. यू आर नॉट इवन कंसिडरिंग योर फ्रेंड्स चॉइसेस. सो दिस should be taken as a danger line or a borderline where self-love is slowly turning toxic and spreading into narcissism. So beware of it. Number 2, अपनी पर्सनल ग्रोथ को अवॉइड करना. सो होता क्या है कई बार कि सेल्फ लव के कॉन्सेप्ट के नीचे, सेल्फ लव की आड़ में हम अकाउंटेबिलिटी नहीं लेते. वी स्टार्ट मेकिंग एक्सक्यूजेज फॉर आवर फॉल्टरिंग्स एंड शॉर्टकमिंग्स और हम अपनी पर्सनल ग्रोथ को कंसिडर ही नहीं करते हैं. इट्स लाइक खुद से सेल्फ रिफ्लेक्शन हम ले नहीं रहे हैं और दूसरों का फीडबैक हम कंसिडर नहीं कर रहे हैं बिकॉज वी आर सो ऑब्सेस्ड विद सेल्फ लव. दिस इज द स्पेस वेयर सेल्फ लव कैन बिकम टॉक्सिक, क्योंकि आपकी पर्सनल ग्रोथ को फिर वो हिंडर करने लगेगा. फॉर एग्जाम्पल, जेनी डिलेज सबमिटिंग हर रिपोर्ट्स. ओके, सो उसका लेट होता जा रहा है काम, बट शी इज़ नॉट अकाउंटेबल, शी इज़ नॉट टेकिंग रिस्पॉन्सिबिलिटी, शी इज़ नॉट ओनिंग अप हर मिस्टेक्स. वो अपनी शॉर्टकमिंग्स को देख ही नहीं पा रही है और जैसे कोई फीडबैक मिलता है या कोई और उसे कुछ कहता है तो ईदर शी गेट्स इनटू द स्पेस ऑफ मेकिंग एक्सक्यूजेस या फिर वो गुस्सा हो जाती है, रिएक्ट और रिटेलिएट करने लग जाती है. एनी विच वेज दिस काइंड ऑफ एन एटीट्यूड इज़ नॉट हेल्पिंग हर इन हर प्रोग्रेस एंड पर्सनल ग्रोथ. So self-love can become toxic at this point also. Number 3, isolation and disconnection. In some cases, when self-love is practiced beyond a certain degree, it may lead to isolation and disconnection from people. कैसे? जैसे हम इनिशियली जब सेल्फ लव में एब्जॉर्ब्ड होते हैं तो हम अपनी नीड्स को प्रायोरिटाइज करना चाहते हैं, हम अपने आप को इंपॉर्टेंस देना चाहते हैं. सो मी टाइम, अलोन टाइम, वी स्टार्ट एंजॉइंग दैट एंड दैट इज़ गुड टू अ सर्टेन एक्सटेंट. बट इवेंचुअली अगर ये लॉन्ग टर्म में चलता है तो in order to fulfill our own needs and desires, we may turn down invitations, we may disconnect from people. Eventually people will also disconnect from us. और अगर कभी हमें फिर नीड हुई हेल्प की या सपोर्ट की, सो वी मे नॉट फाइंड दैट सपोर्ट बिकॉज वी आर completely disconnected. For example, Sarah, one client of mine, she got self-absorbed with self-love and she kept turning the invitations down. She would not go to office parties or even friends, family gatherings में भी जाना उसने बंद कर दिया. So शुरू में तो उसको बहुत मज़ा आया कि अच्छा आई एम प्रायोरिटाइजिंग माई सेल्फ, बट साल भर बाद पता चला कि शी इज़ टोटली डिस्कनेक्टेड फ्रॉम हिज ओन पीपल, फ्रॉम हर ओन पीपल. एंड देन वेन एवर यू नीड सपोर्ट, तो फिर आपको वो सपोर्ट कैसे मिलेगा? बिकॉज वी आर कम्युनिटी पीपल, वी आर पीपल्स पीपल, ओके, सो वी कैन नॉट लिव अलोन. सो कंसिडरिंग दिस, वी नीड टू बी अवेयर ऑफ दिस पॉइंट एज वेल. दिस इज़ वेयर सेल्फ लव कैन बिकम टॉक्सिक. आई होप टुडे आपको क्लैरिटी मिली कि सेल्फ लव भी टॉक्सिक हो सकता है. इनफैक्ट मुझे भी क्लैरिटी मिली जब मैंने डीप थिंकिंग की थी. सो बिकम अवेयर ऑफ दिस. वी नीड टू टेक रिस्पॉन्सिबिलिटी, वी नीड टू स्टे कनेक्टेड विद पीपल, वी स्टिल नीड टू लव आवरसेल्व्स, वी स्टिल नीड टू टेक अकाउंटेबिलिटी for our personal growth, responsibility for our mistakes and still love ourselves wholeheartedly. एक लाइन में आपको कहूँगी कि जब हम अपनी नीड्स को एट द एक्सपेंस ऑफ अदर्स इंपॉर्टेंस देना शुरू कर देते हैं, दैट इज़ द स्पेस वेयर सेल्फ लव becomes toxic. Okay, still love yourself. Your world begins with you.